السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره. ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اے ختم الرسل سید کل سرور ذیشان سلطانوں کے سلطان تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان تم سامنے ہو اور میں ہوتا رہوں صدقے مقصد یہ پر آئے تم سامنے ہو اور میں ہوتا رہوں صدقے مقصد یہ پر آئے احسان کئی تم نے کیے تم پہ میں قربان ہاں یہ بھی ایک احسان مشکات نبوت کی ضیا دیکھ رہا ہوں حضرت شیخ الاسلام نعیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مشکات نبوت کی ضیا دیکھ رہا ہوں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں دیوانے ہیں جو کل سے جدا کرتے ہیں جز کو دیوانے ہیں جو کل سے جدا کرتے ہیں جز کو جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں حضرت قبلہ فرماتے ہیں کہ غم حسین خدا سب کو سرفراز کرے غم حسین خدا سب کو سرفراز کرے یہی وہ غم ہے جو ہر غم سے بے نیاز کرے یہی وہ غم ہے جو ہر غم سے بے نیاز کرے حسینیت جسے کہیے وہ سب کے بس کی نہیں حسینیت جسے کہیے وہ سب کے بس کی نہیں خدا کی دین ہے وہ جس کو سرفراز کرے خدا کی دین ہے وہ جس کو سرفراز کرے پھر آ گیا عشرہ محرم حسین پھر یاد آ رہے ہیں پھر آ گیا عشرہ محرم حسین پھر یاد آ رہے ہیں جو ان پہ قرباں ہیں جان و دل سے پھر ان پہ آنسو بہا رہے ہیں جو ان پہ قرباں ہیں جان و دل سے پھر ان پہ آنسو بہا رہے ہیں برادران عزیز سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں صدر جلسہ حضرت العلامہ مولانا سید ڈاکٹر سید محمد ہاشم حسین الحیدری اللہ وبالی عارف پاشا صاحب قبلہ کا کہ آپ نے مجھے یہاں پر آپ کے سامنے حاضر کیا اور آپ سب کو بھی یقیناً میں اپنی دل کی گہرائیوں سے اپنی
जो मारूजात है वो पेश करूँगा, और मेरी ख्वाहिश है कि आप लोग इसको बग़ौर समाअत करें। कुछ बातें ऐसी होंगी जो हमारे इस मकसद को मुकम्मल करने के लिए ज़रूरी होंगी, उन बातों पर मैं चाहता हूँ कि कुछ मारूजात पेश करूँ। हमारा यहाँ जमा होना ये किस लिए है? लोग आज सवाल करते हैं कि भाई हर चीज़ की एक असल होती है, और एक कायदा बड़ा मशहूर है कि अल उमूरु भी मखासिदिहा, जो मामलात होते हैं, जो काम होते हैं, उनका हुक्म उनके मकसद पर लगता है। उनका मकसद क्या है वही हुक्म लगता है। तो अब हमारा मकसद क्या है? हमारा मकसद है मोहब्बत अहले बैत, और इसी मकसद पर इस महफिल का हुक्म लगेगा। हमारे मकसद पर ही हमारी महफिल का हुक्म लगेगा कि यह महफिल क्यों सजाई गई? अहले बैत अधार की मोहब्बत पे सजाई गई। अब किसी को यह सवाल हो कि भाई आपने इतना एहतमाम कर कर अहले बैत अधार के मोहब्बत की महफिल सजा दी है, इसकी हकीकत क्या है, इसकी बुनियाद क्या है, दीन इस्लाम में इसका मकाम क्या है? भाई अगर वाकईतन इस्लाम में अगर इसकी कोई असल मौजूद है, कोई मकाम मौजूद है, कोई इसका मर्तबा मौजूद है, तो फिर यकीनन की जाए। लेकिन अगर दीन इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं तो फिर क्यों कर रहे हैं? सवाल हो सकता है, और आज बहुत से लोग सवाल करते हैं। आज लोगों को सवाल का शौक़ हो गया। यकीनन ये बात भी दुरुस्त है कि हुस्नु सवाल निस्फुल इल्म, कि अगर सवाल अच्छा हो और अच्छे मकसद से हो तो वह आधे इल्म का काम करता है, क्योंकि अच्छा जवाब मिल जाए तो इल्म मुकम्मल हो जाता है। लेकिन आज सवाल बराए एतराज़ भी होता है, सवाल बराए सवाल भी होता है, लेकिन हम चाहते हैं कि अगर कोई उसके अंदर हुस्ने नियत रखता हो तो उसको जवाब भी अच्छा मिल जाए। तो आज हमारा मकसद क्या है कि हम अहले बैत अधार की मोहब्बत में जमा हुए, इमाम हुसैन की मोहब्बत में जमा हुए, इमाम हुसैन के जो शहजादे शहीद हुए उनकी खिराज अकीदत में जमा हुए। तो आज हम ज़रा जानने की सआदत हासिल करें कि हमारे मकसद की कोई असल कुरान में है क्या? कोई असल कुरान में है जो हमें इस बात की तरफ दलालत करती है, इस बात की तरफ रहनुमाई करती है कि तुम अहले बैत अधार से मोहब्बत करो? तो कुरान मजीद इरशाद फरमा रहा है, खुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल खुरबा। ऐ हबीब आप इनसे फरमा दीजिए कि मैं तुमसे कोई अजर, कोई मुआवजा, कोई बदला तलब नहीं करता। हुजूर पाक इरशाद फरमा रहे हैं, अल्लाह का हुक्म है, हबीब आप फरमा दीजिए कोई अजर, कोई मुआवजा, कोई बदला मतलूब नहीं है। इल्लल मवद्दत फिल खुरबा, मेरे खराबदारों से मोहब्बत करो, मेरे खराबदारों से मोहब्बत करो। अगर हम इस आयत करीमा के शान नुजूल को समझें तो बात और वाज़ह हो जाएगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, हम जानते हैं कि मक्के मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए, हिजरत फरमाए, और ये बात भी हमारे सामने आया है, ये बात भी हम समझते हैं कि हुजूर पाक का जो आबाई वतन था वो मक्के मुकर्रमा था। आपका घरदार, आपके रिश्तेदार, आपका मालो मता सब कुछ मक्के मुकर्रमा में था, लेकिन आपने दीन इस्लाम की तबलीग के लिए, दीन इस्लाम की इशाअत के लिए, लोगों की रहनुमाई, लोगों की हिदायत के लिए अपने घरदार को छोड़ दिया, अपने रिश्तेदारों को छोड़ दिया, अपने मालो मता को छोड़ दिया, और छोड़कर मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले गए। तो वहां के अंसार साहबा ने देखा कि हुजूर पाक हमारे लिए सब कुछ छोड़कर तशरीफ लाए हैं, और हुजूर पाक के काशाने अक्दस में कई कई दिन चूल्हा नहीं जलता है, उम्महातुल मोमिनीन के घरों में या तो पानी पिया जा रहा है या खजूर खाया जा रहा है, कई कई दिन ऐसा हो रहा है कि चूल्हा नहीं जलता है। अंसार साहबा इकराम बेचैन और बेखरार हो गए, और उनके
जज्बे मोहब्बत ने इस बात को आमादा किया कि वो अपने पास जो कुछ है, जो कुछ उनके पास है, लाकर हुजूर पाक की बारगाह में पेश कर दे। उन्होंने इसी पर अमल करते हुए हुजूर पाक की बारगाह में लाकर नजराने अकीदत को पेश किया। और उनका ये मारूजा था कि या रसूलल्लाह, आपने हमारे लिए सब कुछ छोड़ा है, दीन इस्लाम की तबलीग के लिए सब कुछ छोड़ा है, कि नजराना आप कबूल कर लीजिए। तभी जिब्राइल अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया, अल्लाह आप पर सलाम भेजता है और इरशाद फरमाता है, खुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुरबा, कि ए हबीब आप इनको फरमा दीजिए कि तबलीग ये मेरी जिम्मेदारी है, हिदायत का रास्ता दिखाना ये मेरी बियासत के मकासिद में से एक मकसद है, तुम्हारी रहनुमाई के लिए मैं आया हूं और इस पर कोई अजर कोई मुआवजा तलब नहीं करता इल्ल मवद्दता फिल कुरबा, अगर मेरे लिए कुछ करना चाहते हो तो फिर मेरे खराबतदारों से मोहब्बत करो। ब्रदरन अजीज, जब हुजूर पाक ने यह ऐलान किया, कुरान का हुक्म बता दिया कि अल्लाह हुक्म दे रहा है कि लोगों क्या करना है, हुजूर पाक के खराबतदारों से मोहब्बत करनी है, हुजूर पाक के रिश्तेदारों से मोहब्बत करनी है। ये हुक्म कुरान है, कुरान का हुक्म सादिर हो गया, नाजिल हो गया। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा रिवायत फरमाते हैं, लम्मा नज़लत हाज़ी लाया खुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुरबा, खालू या रसूल अल्लाह, मन खराबतुका हाउलाइल्लज़ीना वजबत अलैना मवद्दतुहुम। हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जब यह आयत करीमा नाजिल हुई तो सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये आपके कौन से रिश्तेदार हैं कि जिनकी मोहब्बत हम पर कुरान से वाजिब है, कुरान से जिनकी मोहब्बत हम पर वाजिब है। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बिरादरान अजीज, मैं अर्ज कर रहा था कि हमारा मकसद क्या है, अहले बैत अतहार की मोहब्बत। अब इसकी दलील हमको मिलती है कुरान मजीद में, अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया कि ए हबीब आप इनसे कह दीजिए कि तुमसे कोई अजर कोई मुआवजा तलब नहीं करता, मगर मेरे खराबतदारों से मोहब्बत करो। इस पर सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये हमारे ये आपके कौन से रिश्तेदार हैं कि जिनकी मोहब्बत हम पर कुरान से वाजिब कर दी गई है। तो इस पर हुजूर पाक ने फरमाया, अली जुन व फातिमतु व बनाहुमा, ये अली है ये फातिमा है और उन दोनों के दोनों शहजादे हसनैन करीमैन हैं कि जिनकी मोहब्बत कुरान से हर एक पर वाजिब है। बिरादरान अजीज, तो हमारा जो मकसद है, हमारा मकसद अहले बैत अतहार की मोहब्बत, ये कुरान का हुक्म है, ये कुरान का हुक्म है। अब यहाँ कहने वाला ये भी कह सकता है कि भाई हुक्म तो कई माना में आता है, अम्र जो आता है, उलमा इकराम तशरीफ फरमा है वो आपको और अच्छे से समझाएंगे कि अम्र अरबी के अंदर जब आता है तो उसके अलग अलग माना होते हैं और बताया गया कि 16 माना में अम्र का इस्तेमाल होता है। जब हुक्म होता है तो 16 माना के लिए हुक्म आ सकता है। अब उसकी तायीन कैसे हो, कोई कहने वाला कह दे ठीक है हुक्म तो आया है, लेकिन हुक्म आप वजूब का कैसे कहते हैं, हुक्म से ये बात कैसे साबित करते हैं कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत हर एक पर वाजिब है, हर एक पर वाजिब है, हर एक पर ज़रूरी है, हर एक पर लाजिम है। तो इसके लिए कुर्बान जाएं सहाबा इकराम के कि उन्होंने हमारी मुश्किल आसान कर दी और हदीस पाक में खुद फरमा दिया, वजबत अलैना मवद्दतुहुम, कि कुरान का हुक्म ये इस्तेहबाब के लिए नहीं है, कुरान का हुक्म ये नुदुब के लिए नहीं है, ये हुक्म जो आया है वजूब के लिए आया है, लुजूम के लिए आया है, हर एक पर लाजिम है कि हुजूर पाक के खराबतदारों से मोहब्बत करें।
ब्रदरान अज़ीज़, तो ये बात भी मालूम हो गई कि जैसे कुरान में नमाज का हुक्म है तो हमने नमाज की पाबंदी की, कुरान में रोज़ों का हुक्म आया तो हमने रोज़ों की पाबंदी की, कुरान में जैसे ज़कात तो हज का हुक्म आया तो हमने इनका इंतज़ाम किया, वैसे ही कुरान का हुक्म है कि हर मोमिन को चाहिए अहले बैत अतहार से मोहब्बत करे। तो इस बात को भी हमें समझना है कि हमारा मकसद ये कुरान का हुक्म है, जिस मकसद के तहत हम जमा हुए। अब इसकी तायीन में, इसकी तौसीख में कि इस मोहब्बत का मुकाम क्या है, मुकाम क्या है। जैसे हमने नमाज का मुकाम सुना, रोज़े का मुकाम सुना, हज का मुकाम सुना, ज़कात का मुकाम सुना कि हुज़ूर पाक ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया बुनियल इस्लाम अला खमसिन, कि इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर है, कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर इस्लाम की बुनियाद है। उसी तरह फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद नमाज पर है, फरमाया गया कि इस्लाम की बुनियाद रोज़ा है, इस्लाम की बुनियाद ज़कात है, इस्लाम की बुनियाद हज है। तो हमें मालूम हो गया हदीस पाक से कि अल्लाह ने जिस नमाज का हुक्म दिया वो इस्लाम की बुनियाद है, जिस रोज़े का हुक्म दिया वो इस्लाम की बुनियाद है, जिस ज़कात का हुक्म दिया वो इस्लाम की बुनियाद है, जिस हज का हुक्म दिया वो इस्लाम की बुनियाद है। अब अल्लाह ने अहले बैत अतहार की मोहब्बत का भी हुक्म दिया, अब वो क्या है, उसका मर्तबा क्या है, उसके लिए भी हदीस पाक को देखने की ज़रूरत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हुमा इसकी रिवायत फरमाते हैं कि एक मर्तबा ऐसा हुआ, हजरत अब्बास फरमाते हैं कि मैं कुरैश के एक जमात के पास से गुजरा, कुरैश की एक जमात बैठी हुई थी, कलमा गो लोग थे, बैठे हुए थे और वो बैठकर आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। हजरत अब्बास फरमाते हैं कि मैं वहां से गुजरा तो उन्होंने मुझे देखकर ऐसे सुलूक किया गोया कि कोई गैर उनके पास आ गया हो। कोई गैर जब महफिल में आ जाता है तो लोग कैसे अपनी बातों को रोक लेते हैं, लोग कैसे एक दूसरे के चेहरों को देखकर आंखों आंखों में इशारे करते हैं, वैसे ही कोई सुलूक हजरत अब्बास के साथ भी हुआ। हजरत अब्बास के कल्ब पर बड़ा गहरा असर हुआ, आपने कहा बड़ी तकलीफ हुई मुझे कि ये लोग मुझे जानते हैं, मुझे पहचानते हैं, उसके बाद भी इनका सुलूक इस तरह है। ये बात आपने जाकर हुजूर पाक के पास अर्ज कर दी, हुजूर पाक को शिकायत सुना दी कि या रसूलल्लाह इन्होंने मेरे साथ ऐसा सुलूक किया, मेरे कल्ब पर बड़ी तकलीफ गुजरी। सरवरे कायनात ने जब अपने चचा की ये बात सुनी तो आप फरमाते हैं, हजरत अब्बास फरमाते हैं वगज़ब गज़बन शदीदा, हुजूर पाक के चेहरे अनवर पर गुस्से के आसार नमूदार हुए, गज़बनाक होते हुए सरवरे कायनात ने इरशाद फरमाया सुनो ला यदखुल खल्ब रजुलिन अल ईमानु हत्ता युहिब्बकुम लिल्लाही वली खराबती, कि किसी शख्स के दिल में उस वक्त तक ईमान दाखिल नहीं होगा जब तक वो तुम्हें यानी मेरी अहले बैत को अल्लाह की खातिर और मेरी निस्बत की खातिर मोहब्बत ना करे। जब तक हुजूर पाक फरमाते हैं कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत बंदे के दिल में ना हो उसको उसके दिल में ईमान नहीं आ सकता, ईमान दाखिल नहीं हो सकता। एक तरफ सही बुखारी की वो हदीस भी हमारे सामने है जहां पर हुजूर पाक ने फरमाया ला युक्मिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन, कि किसी शख्स का ईमान तब तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक वो हुजूर पाक को अपने घर वालों से बढ़कर मोहब्बत ना करे, अपनी औलाद से बढ़कर मोहब्बत ना करे, अपने वालिदैन से बढ़कर मोहब्बत ना करे, तब तक उसका ईमान मुकम्मल नहीं होता। उसी तरह हुजूर पाक ने यह बात भी हमको समझा दी कि जब तक किसी के दिल में अहले बैत अतहार की मोहब्बत ना हो उसके दिल में ईमान दाखिल नहीं हो सकता। तो बिरादरान अजीज मैं अर्ज करना चाहता हूं कि जैसे हमने जाना कि
नमाज क्या है, ये इस्लाम की बुनियाद है। रोजा क्या है, इस्लाम की बुनियाद है। ज़कात क्या है, इस्लाम की बुनियाद है। हज क्या है, ज़कात इस्लाम की बुनियाद है। उसी तरह हुजूर पाक की मोहब्बत ये ईमान की बुनियाद है। अहले बैत के अतहार की मोहब्बत ये ईमान की बुनियाद है। बिरादरान अज़ीज़, अब जरा सोचना, हमको ये चाहिए कि जो बुनियादें इस्लाम की है उसके लिए हम बड़ी कोशिश कर रहे हैं, और कोशिश करना भी चाहिए, कोशिश होनी भी चाहिए, लेकिन हम ये बात जानते हैं कि हमारा अमल, हमारा इस्लाम जो खड़ा है वो हमारे ईमान पर खड़ा है। हमारे आमाल की बुनियाद हमारा ईमान है, हमारी नमाजों की बुनियाद हमारा ईमान है, हमारे रोजों की बुनियाद हमारा ईमान है। हमारे इन आमाल को अल्लाह की बारगाह में मकबूल कराने वाली कोई चीज है तो हमारा ईमान है। और हम ये बात भी जान चुके हैं कि ईमान की बुनियाद रसूल पाक की मोहब्बत है, ईमान की बुनियाद अहले बैत अतहार की मोहब्बत है। तो जैसे हमारा इस्लाम और हमारा अमल ईमान पर टिका हुआ है, वैसे ही हमारा ईमान टिका हुआ है हुजूर पाक की मोहब्बत पर और अहले बैत अतहार की मोहब्बत पर। तो जितनी अहमियत हम नमाज को दे रहे हैं उससे ज्यादा अहमियत हमें हुजूर पाक की मोहब्बत को देनी होगी, उससे ज्यादा अहमियत हमको अहले बैत अतहार की मोहब्बत को देनी होगी। लोग कहें इस पर कोई बात, कोई दलील हो तो बताए, कोई अगर दलील हो तो बताए, क्योंकि बात दलील से हो तो कबूल करने में आसानी होती है। तो दो बातें, दो हदीसें पाक आपके सामने रखूं जिससे ये बात हमको समझ में आ जाए। एक जहां पर अदब सिखाया गया, एक जहां पर बेअदबी से बचाया गया। दो हदीसें, पहली हदीस कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मशहूर हदीस पाक है, अद्दिबु औलादकुम अला सलासी खिसाल, कि तुम अपने बच्चों की तरबियत तीन खसलतों पर करो, तीन चीजों पर अपने बच्चों की तरबियत करो। हुज़ूर पाक ने फरमाया और इरशाद फरमाया, पहली चीज क्या है, हुब्बी नबीकुम, पहली चीज सिखाओ बच्चे को, क्या सिखाओ, अपने नबी पाक की मोहब्बत सिखाओ। उसके बाद फरमाया हुब्बी अहली बैती ही, दूसरी चीज सिखाओ तो अहले बैत अतहार की मोहब्बत सिखाओ, और तीसरी चीज फरमाया तालीम अल-कुरान, कुरान सिखाओ। अब यहां जब तरतीब हम देखते हैं तो अक्सर लोगों के जहनों में यह ख्याल आता है, भाई कुरान से पहले रसूल की मोहब्बत, कुरान से पहले अहले बैत अतहार की मोहब्बत, उसके बाद कुरान, इसकी वजह क्या है। इसकी वजह हमें यह हदीस पाक जो पहले हमने सुनी वो समझाती है कि मोहब्बत रसूल का ताल्लुक ईमान से है, मोहब्बत अहले बैत का ताल्लुक ईमान से है। जब ईमान मजबूत होगा और एक ईमान वाला कुरान पढ़ेगा, एक मुत्तकी कुरान पढ़ेगा, तभी हिदायत पाएगा। इसीलिए तो कुरान ने कहा हुदल लिल मुत्तकीन, कि दिल साफ होता है रसूल पाक की मोहब्बत से, दिल साफ होता है अहले बैत अतहार की मोहब्बत से। जब दिल की जमीन को मोहब्बत रसूल से सींचोगे, दिल की जमीन को अहले बैत अतहार की मोहब्बत से हमवार करोगे, उसके बाद जब कुरान पढ़ोगे तो फिर वहां पर शजरकारी भी होगी, फिर वो शजर समर आप भी होंगे। इस बात को समझना होगा कि जैसे नमाज हमारे इस्लाम की अमल की बुनियाद है, वैसे मोहब्बत रसूल और मोहब्बत अहले बैत ये ईमान की बुनियाद है। ये हदीस पाक तो थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि दूर से समझ में आई होगी। अब थोड़ा सा सीधा सीधा बिल्कुल डायरेक्ट, जहाँ पर ज़्यादा समझने सोचने की ज़रूरत नहीं, सुनते ही समझ में आ जाए। हदीस पाक बड़ी मशहूर है, हुज़ूर पाक इरशाद फरमाते हैं, मम्मा तादा बुग्ज़ी अहले बैती अदखलहुन्नार। इरशाद हुआ
कि जो मेरे अहले बैत अठार के बग्ज में मरता है उसको जहन्नम में डाल दिया जाता है, जहन्नम में डाल दिया जाता है। हाकिम ने इसको नकल किया है, तबरानी ने इसको नकल किया है, दैलमी ने इसको नकल किया है, बहुत से मुहद्दिसीन ने अलग अलग अल्फाज से इसका तस्करा फरमाया। जब हुजूर पाक ने यह ऐलान फरमाया कि जो अहले बैत अठार के बग्ज पर दिल में बग्ज रखकर मर जाए तो उसका ठिकाना जहन्नम होगा, तो सहाबा इकराम में से एक सहाबी ने अर्ज किया, इंसामा वसल्ला, अगर वो रोजा भी रखता है, अगर वो नमाज भी पढ़ता है, क्या तब भी उसका ठिकाना जहन्नम होगा? सवाल हर किसी के जहन में टकराता है कि अहले बैत अधार की मोहब्बत का मकाम क्या है। जैसे मैंने अर्ज किया कि जब तक अहले बैत अधार की मोहब्बत ना होगी ईमान कायम नहीं होगा, वैसे ही उन्होंने भी सवाल कर लिया, या रसूल अल्लाह अगर किसी के दिल में बुग़्ज़े अहले बैत हो, किसी के दिल में अहले बैत के ताल्लुक से नफरत हो, खराब ख्याल हो, लेकिन नमाज पढ़ता हो, नमाज पढ़ रहा है, कुरान पढ़ रहा है, रोजा रख रहा है, दिल में अहले बैत अधार की बुग़्ज़ है, तो क्या हुआ? क्या उसकी नमाजें रायगा हो जाएगी? क्या उसके रोजे रायगा हो जाएंगे? क्या नमाजों का कोई फायदा उसको हासिल नहीं होगा, रोजों का फायदा कोई हासिल नहीं होगा, क्या तब भी वो जहन्नम में जाएगा? हुजूर पाक ने फरमाया इंसामा वसल्ला बैनल हजरी वल मकाम, कि अगर वो रोजेदार हो और नमाज पढ़ रहा हो बैतुल्लाह के सामने खड़ा होकर, हजरे अस्वद के पास खड़ा होकर, और रुकने यमानी के दरमियान में खड़ा होकर, मुकाम इब्राहिम के पास खड़ा होकर, अगर वहां पर भी खड़ा होकर नमाज पढ़ रहा है, रोजे की हालत में है, और उसके बाद भी उसके दिल में अहले बैत अधार का बग्ज होगा और वहां भी नमाज पढ़ता होगा, तब भी उसका ठिकाना जहन्नम होगा। ग्रदना ने अजीज ऐसे क्यों, ऐसे क्यों? और जिस मिसाल को हुजूर पाक ने पेश किया, अगर आप वहां गौर करें तो मालूम होगा कि वो इबादत का हाईएस्ट पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट है इबादत का, कि एक बंदा रोजा कब रहता है? रमजान करीम में। और कहां नमाज पढ़ रहा है? बैतुल्लाह शरीफ के सामने, जहां पर सबसे ज्यादा आपको नमाजों का सवाब मिलता है, 1 लाख वहां पर आपको मिल रहा है, और साथ ही साथ रमजान शरीफ के रोजे में हो तो फिर 70 गुना से ज्यादा उसको मिलने लगता है। तो हाईएस्ट पॉइंट ऑफ इबादत पर खड़ा हो और दिल में अगर बख्शे अहले बैत हो, मेरे आका फरमाते हैं वो नमाज भी उसको फायदा ना देगी, उसका ठिकाना तब भी जहन्नम होगा। वजह क्या है? वजह यह है कि अहले बैत अथार की मोहब्बत ये ईमान की बुनियाद है, जब तक ये ना मुकम्मल होगी, ईमान मुकम्मल नहीं, ईमान मुकम्मल नहीं तो कोई सवाब कोई इबादत ना आपको फायदा दे सकती है, ना अल्लाह की बारगाह में कबूल हो सकती है। बिरादरान अजीज, तो यहां इसलिए मैंने अर्ज किया कि अहले बैत अथार की मोहब्बत ये ईमान की बुनियाद है, ईमान की बुनियाद है। अब कैसे करें, यह भी सवाल है, यह भी सवाल है कि मोहब्बत करें तो कैसे करें? अल्लाह फरमाता है लखत कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, कि सबसे बेहतरीन कोई नमूने हयात है या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हुसैन, नारे गौस, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हुसैन, नारे गौस, नारे गौस, दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ब्रदरान अज़ीज़, मैं अर्ज कर रहा था कि हमने इस बात को जाना कि सबसे बेहतरीन कोई नमूने हयात है तो वो हुजूर पाक की ज़ात है।
अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमा दिया लखत काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। तो हम इस बात को जानने की कोशिश कर रहे थे कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत कैसे करें, क्योंकि हमने ये बात को जान लिया कि अहले बैत अतहार की मोहब्बत ये ईमान की बुनियाद है। अब उसके सलीक़े मोहब्बत को भी हमें जानना है, तो बेहतरीन कोई मुरब्बी है, बेहतरीन कोई नमूने हयात है, बेहतरीन कोई मिसाल है, तो हुजूर पाक की ज़ात है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है कि अहले बैत अतहार से मोहब्बत कैसे करें और अहले बैत अतहार से मोहब्बत क्यों करें। कई मरतबा ये होता है, कई मरतबा जब लोग आले रसूल की बात करते हैं और उनसे मोहब्बत की बात करते हैं, तो वो मोहब्बत को रोकने के लिए कुछ लोग उनके इल्मी काबिलियत की बात करते हैं। कुछ कहते हैं कि देखो आले रसूल तो हैं लेकिन इल्म हासिल नहीं किए। कुछ कहते हैं कि देखो शरीयत की पाबंदी, चेहरे पर दाढ़ी नहीं होती। ये बहाने लोग बताते हैं ताकि लोगों को अहले बैत अतहार से और आले रसूल से दूर करें। हुजूर पाक ने हमको सिखाया कि आले रसूल से मोहब्बत क्यों करें, किस बुनियाद पर किस इल्लत व सबब की खातिर हमको मोहब्बत करनी चाहिए। हमने हदीस पाक सुनी, हुजूर पाक ने इरशाद फरमाया ला यदखुलु खल्ब रजुलिन अल ईमानु हत्ता युहिब्बहुम लिल्लाही वली खराबती। हुजूर पाक ने दो इल्लतें बयान फरमाई। इरशाद फरमाया कि जब तुम मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो तो उसको अल्लाह की खातिर करना, और दूसरा इल्लत यह है मेरी निस्बत की खातिर करना। जब तुम आले रसूल को देखो तो ना इल्म को देखना, ना तख्वे को देखना, ना परहेजगारी को देखना, ना उनके जाहिर को देखना, ना उनके पैसों को देखना, ना उनके मकामो मरतबे को देखना। तुम्हें देखना है कि वो हुजूर पाक के शहजादे हैं, इसलिए मोहब्बत करनी है। उनको हुजूर पाक की निस्बत हासिल है, इसलिए मोहब्बत करनी है। वो हुजूर पाक के लखते जिगर है, इसलिए मोहब्बत करनी है। उनके रगों में सरवरे कायनात का खून दौड़ता है, इसलिए मोहब्बत करनी है। आए अकी आए निसार आए निसार आए हैदरी। और बार बार सरवरे कायनात ने इरशाद फरमाया के अहिब्बु अहली बैती लिहुब्बी, अहिब्बु अहली बैती लिहुब्बी, मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो मेरी मोहब्बत की खातिर, मेरी मोहब्बत की खातिर उनसे मोहब्बत करो। कोई और इल्लत, कोई और सबब की ज़रूरत नहीं है। ये सबब बहुत कामिल है और इस पर अमल करें तो हम भी कामिल हो जाएंगे। बिरादरान अजीज, अब तरीक़े मोहब्बत भी हुजूर पाक सिखा रहे हैं। इरशाद फरमाते हैं इमाम हसनैन के लिए इरशाद होता है, हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ने इरशाद फरमाते हैं कि हुजूर पाक ने इरशाद फरमाया अल हसन वल हुसैन इब्नाया, हसन और हुसैन ये मेरे बेटे हैं। और ये हुजूर पाक की आदत करीमा रही, सरवरे कायनात सैयदुल अंबिया फ़ख्र कौनो मका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने कभी भी हसनैन करीमैन को ये नहीं फरमाया कि फातिमा के बेटे हैं या अली के बेटे हैं। हमेशा फरमाते मेरे बेटे हैं, मेरे बेटे हैं। और यहाँ तक फरमा दिया कि हर नबी की ज़ुर्रियत चली तो उनके पुश्त से चली। हुजूर फरमाते हैं, हदीस पाक के अल्फाज हैं, हर नबी की ज़ुर्रियत चली तो अली नबी के पुश्त से चली, मेरी ज़ुर्रियत चली तो अली के पुश्त से चली। क्या फरमाया कि मेरी ज़ुर्रियत, सरवरे कायनात फरमाते हैं कि मेरी ज़ुर्रियत चली तो अली के पुश्त से चली, मेरी ज़ुर्रियत चली तो मेरी बेटी फातिमा से चली। और कभी सरवरे कायनात ये नहीं फरमाया कि हसन और हुसैन मेरे नवास से है, नहीं फरमाया मेरे बेटे हैं, मेरे बेटे हैं। और हजरत सलमान फारसी इरशाद फरमाते हैं कि आगे हुजूर पाक ने फरमाया मन अहब्बहुमा फ़क़द अहब्बनी, मन अहब्बनी अहब्बहुल्लाह,
मन अहब्बहुल्लाह अदखलहुल जन्ना, कि जो इनसे मोहब्बत करता है वो मुझसे मोहब्बत करता है, जो मुझसे मोहब्बत करता है अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, और जो अल्लाह अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसे जन्नत में मुकाम देता है। तो आज लोग तलाश में हैं जन्नत की, लोग घूमते हैं नगर नगर, डगरी डगरी, गलियां गलियां घूम रहे हैं, जन्नत मिल जाए, जन्नत मिल जाए, जन्नत मिल जाए। उनको मालूम नहीं हुजूर पाक ने जन्नत का फैसला कर दिया है, जो हसनैन करीमैन के दर पे गिर जाए वो जन्नत में मुकाम हासिल कर। बिरादरान अज़ीज़, तो हमने हदीस पाक में जाना कि सरवरे कायनात ने बिला कोई कैद बगैर कोई तमीज के इरशाद फरमा दिया, जो इन दोनों से मोहब्बत रखे वो मुझसे मोहब्बत रखता है, और जो मुझसे मोहब्बत रखता है अल्लाह उससे मोहब्बत रखता है, और जिससे रब्बे ज़ुल्जलाल मोहब्बत रखता है उसका ठिकाना जन्नत बना देता है। आगे इरशाद फरमाया, मन अबगज़हुमा फ़क़द अबगज़नी, मन अबगज़नी अबगज़हुल्लाह, मन अबगज़हुल्लाह अदखलहुन्नार। इरशाद हुआ जो इन दोनों से बग़्ज़ रखे, जो इन दोनों से बग़्ज़ रखे, हुजूर फरमाते हैं उसने मुझसे बग़्ज़ रखा, और जिसने मुझसे बग़्ज़ रखा अल्लाह उससे बग़्ज़ रखता है, और अल्लाह जिससे बग़्ज़ रखता है उसको जहन्नम रसीद करता है। बिरादरान अज़ीज़, वो आयत करीमा आपके सामने रखूँ ताकि हमको बात और वाज़े हो। कुरान फरमा रहा है, इन्नल लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाह फिद दुनिया वल आखिरा, यकीनन वो लोग जो अल्लाह को और रसूल पाक को तकलीफ देते हैं अल्लाह की लानत है उन पर दुनिया व आखिरत में, और अल्लाह ने उनके लिए एक ज़िल्लत आमेज अज़ाब तैयार रखा है। वअअद्द लहुम अज़ाबम मुहीना फरमाया। अब सवाल ये है कि आयत करीमा में अल्लाह ने कहा कि जो मेरे हबीब को तकलीफ दे, जो हबीब को तकलीफ दे उसके ऊपर लानत है दुनिया और आखिरत में, और हुजूर पाक ने क्या फरमाया कि जो मेरी अहले बैत को तकलीफ दे वो मुझे तकलीफ दे रहा है। अना हर्बुन लिमन हारबतुम व सिल्मुन लिमन सालमतुम। हुजूर पाक ने फरमा दिया, ए मेरी अहले बैत सुन लो, मैं उससे जंग का ऐलान करता हूँ जो तुमसे जंग करते हैं, और मैं उससे सलामती का ऐलान करता हूँ जो तुम्हारे साथ सलामती से रहते हैं। और हमने जो हदीस पाक पहले सुनी उसमें हुजूर पाक ने इस अदावत की जड़ को ही खत्म कर दिया। इरशाद फरमाया, मन अबगज़हुमा फ़क़द अबगज़नी, मन अबगज़नी अबगज़हुल्लाह। वो कैसे? हम जानते हैं कि बग़्ज़ क्या है। बग़्ज़ ये दिल की कैफियत का नाम है। जब आप थोड़ा तहकीक करेंगे तो मालूम होगा, यहाँ पर उलमा तशरीफ फरमा है कि बग़्ज़ की कैफियत क्या है। बग़्ज़ किसे कहते हैं? वो ख़ल्ब की कैफियत का नाम है। किसी के ख़ल्ब में मनफी कोई असर, उसे कहते हैं बग़्ज़। जब वो बग़्ज़ बढ़ता है फिर वो मुखालफत इख्तियार कर जाता है। दुश्मनी बन जाती है। जब दुश्मनी बनती तो हुजूर पाक ने क्या फरमाया, मन अबगज़हुमा फ़क़द अबगज़नी, जो इनसे बग़्ज़ रखता है वो मुझसे कर दिया। और फरमा दिया कि अगर मुखालफत ना हुई अभी तो छुटकारा नहीं होगा, अगर दुश्मनी नहीं है तब भी छुटकारा नहीं होगा, कोई जंग ना किया तब भी छुटकारा नहीं होगा, अगर किसी के खल्ब में रत्ती बराबर भी मेरे अहले बैत अथार के ताल्लुक से बग़्ज़ भी आ जाए तब भी उसका ठिकाना जहन्नम होगा, तब भी ठिकाना जहन्नम होगा। वहां पर झगड़ा करना जरूरी नहीं, मुखालफत करना जरूरी नहीं, जबान दराजी करना जरूरी नहीं, अगर कोई दिल में भी सोचता है अहले बैत अथार के ताल्लुक से तो हुजूर फरमाते हैं, अरे तुम नहीं जानते होगे और रब्बे खदीर तो जानता है, इसलिए मैंने इनके बग़्ज़ को वहां जोड़ रखा है, तो तुम
इसीलिए तो कुर्बान जाए इमाम हसन मुश्तबा पर। जब आपको जहर दिया गया, बार बार जहर दिया गया, और वो शहजादे हुजूर पाक ने कहा था कि मेरा ये शहजादा सैयद है, सैयद है, और ये शहजादे का सबर तो देखिए, 70 मरतबा रिवायात में आता है कि आपको जहर दिया गया, और आखिर में तो ऐसा जहर दिया गया कि आपके कलेजे के टुकड़े बाहर निकलने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बेचैन हो गए भाई की इस तकलीफ पर, अर्ज किया, भाईजान मुझे बताइए ये किसने किया है, ये किसने किया है? इमाम हसन ने फरमाया कि भाई हुसैन, मुझे अंदेशा है किसने किया है, मुझे इसका ख्याल है, मुझे अंदाजा है ये किसने किया है, लेकिन मैं और खराबी नहीं चाहता, मेरे नाम पर खून रेजी नहीं चाहता, मेरे नाम पर और कत्ल गारत गिरी नहीं चाहता, और मैं इस बात का यकीन रखता हूं, और मैं अपने फैसले को अल्लाह के सुपुर्द करता हूं, और ये बात भी जानता हूं कि कोई इंतखाम ना ले कोई बात नहीं, मेरा रब इंतखाम लेगा, मेरा रब मेरा इंतखाम लेगा। ये इमाम हसन का अंदाज है, मोहब्बत भी है अल्लाह पर, जो ताल्लुक है वो भी बताया गया। अब हम जान रहे थे कि अहले बैत अथार की मोहब्बत का अंदाज क्या हो, मोहब्बत की अहमियत तो समझ गए, अब अंदाज़े मोहब्बत क्या है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम हमको सिखा रहे हैं कि इमाम हसन इमाम हुसैन से मोहब्बत कैसे की जाती है। अहादीस करीमा सहाबा इकराम रिवायत फरमाते हैं, इरशाद होता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा इकराम देखते हैं कि अहले बैत अथार के साथ, खुसूसन इमाम हसन इमाम हुसैन के साथ कैसी मोहब्बत, कैसी शफक्कत, कि मस्जिद नबवी शरीफ का सहन है, सरवरे कायनात की बारगाह में इमाम हसन इमाम हुसैन हाजिर हो गए और अर्ज किया, नाना जान आज क्या खेल खेलेंगे, आज कौन सा खेल होगा, आज आपने कहा बताओ क्या खेलेंगे, तुम ही बता दो क्या खेलोगे। तो इमाम हुसैन ने कहा कि नाना जान आज ऊंट का खेल खेलते हैं। ऊंट कौन? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों शहजादों के लिए ऊंट बन रहे हैं, और वो हाते वो दस्ते करम जिसको अल्लाह कहता है यदुल्लाहि फौखा अयदीहिम, वो दस्ते करम जमीन पर लगाते हैं और अपनी पुश्ते अनवर पर दोनों शहजादों को बिठाते हैं और कहते हैं कि शहजादो तुम्हारा ऊंट तैयार हो गया। अरे जिस पुश्ते करम की बोझ को उठाने की जिम्मेदारी अल्लाह ने दी, अल्लाह फरमाता है अलम नशरह लक सदरक वज़अना अनका विज़रक अल्लज़ी अंखज़ा ज़हरक, ए हबीब जो बोझ आपकी पीठ पर पड़ रहा था हमने उसको उठा लिया। अब बज़ाहिर हमको दिख रहा है कि सरवरे कायनात हसनैन करीमैन को अपनी पुश्ते अत्थर पर उठाए हुए हैं, लेकिन परवरदिगार कहता है मेरे हबीब की पीठ का हर बोझ मैं उठाता हूं, उनके पुश्ते कर्म पर पड़ने वाला हर बोझ मेरी जिम्मेदारी है, मैं उन्हें उठाता हूं। अब मामला क्या हो रहा है, अब देख रहे हैं सहाबा इकराम यह मंजर सारी उम्मत के सामने हुजूर पाक पेश कर रहे हैं कि सरवरे कायनात चल रहे हैं, वो कि जिनके इशारे पर चांद दो टुकड़े हो जाए, वो जिनके इशारे पर सूरज लौट कर आ जाए, वो अब चल रहे हैं। तो अब मेरे इमाम हुसैन कहते हैं नाना जान ऊंट तो बड़ा प्यारा है, ऊंट की नुकैल कहां है? ऊंट की नुकैल भी होती है, इसको पकड़कर ऊंट को चलाया जाता है, वो नुकैल कहां है? तो मेरे आका अपने गेसुए अथर उठाकर इमाम हुसैन के हाथ में देते हैं और कहते हैं कि हुसैन ये तुम्हारे ऊंट की नुकैल है, जिस गेसुए अथर के लिए कुरान कहता है वल्लैल इज़ा यख्शा, वल्लैल इज़ा यख्शा, कि जब मेरे हबीब कयामत में अपने ज़ुल्फ़े अथर खोलेंगे तो ऐसे मालूम होगा कि सुबह पर रात छा गई हो, चेहरे अनवर पर गेसुए अथर आए तो नजर आएगा कि चमकता चेहरा सूरज है और रात छा रही हो। अब उस मंजर पर अल्लाह बयान करता है, वो गेसुए अथर हुजूर पाक इमाम हुसैन के हाथ में देते हैं, फरमाते हैं हुसैन
जिधर मोड़ोगे तुम्हारा ऊंट मुड़ जाएगा, तुम्हारा ऊंट मुड़ जाएगा। हमने जाना कि उनके इशारे पर चांद दो टुकड़े होता है, वो फरमाते हैं हुसैन तुम्हारे इशारे पर मैं मुड़ जाऊंगा, इनके इशारे पर सूरज लौट आया, वो फरमाते हैं हुसैन तुम्हारे इशारे पर मैं चलता हूं, जिधर मोड़ोगे मुड़ जाऊंगा, क्योंकि तुम मुझसे अलग नहीं हुसैन, तुम मुझसे हो मैं तुमसे हूं। इस मंजर को सहाबाए कराम भी देख रहे थे, सहाबाए कराम भी देख रहे हैं कि कैसी मोहब्बत हुजूर पाक फरमाते हैं, और कुर्बान जाए सहाबाए कराम के, उन्होंने भी हमें मोहब्बत करना सिखाया। क्योंकि मैं वक्त ज्यादा लेना नहीं चाहता, हमें और भी खिताब सुनने हैं, मैं इख्तिसार के साथ अपनी बात को सिनेटता हुआ आगे चलूं। हमने जान लिया कि हुजूर पाक ने मोहब्बत का अंदाज सिखा दिया, अब उस मोहब्बत को कैसे तकमील किया जाता है, कैसे उसको सुन्नत की शक्ल देकर लोगों तक पहुंचाया जाता है। हुजूर पाक ने फरमा दिया था अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नती खुलफाए राशिदीन, कि तुम पर मेरा तरीका मेरी सुन्नत भी वाजिब है, मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत उनका तरीका भी वाजिब है। अब हमने इस तरीके को महदूद कर दिया नमाज तक, महदूद कर दिया ज़कात तक, महदूद कर दिया अखलाक तक, नहीं ये तरीका हर एक मैदान में, हर एक मैदान में हमारे लिए असल है कि हम हर एक मैदान में देखें कि जैसे हुजूर पाक की सुन्नत वाजिब है उसी तरह खुलफाए राशिदीन ने क्या सिखाया है। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह को देखते हैं, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह खलीफतुल मुस्लिमीन है, अमीरुल मोमिनीन है, सारे मुसलमानों के सरदार हैं, खलीफा अव्वल हैं, और आप अपने किसी अहम काम से मदीने पाक में बाहर निकले तो देखा कि इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खेल रहे हैं। खलीफतुल मुस्लिमीन ने अपना काम तर्क कर दिया, तर्क कर कर दोनों शहजादों को अपने कांधे पर बिठा लिया और मदीने पाक में सफर कराने लगे, सैर कराने लगे। लोगों ने देखा कि खलीफतुल मुस्लिमीन दोनों शहजादों को इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने कांधे पर बिठाकर, सिद्दीक अकबर है अपने कांधे पर बिठाकर घूम रहे हैं, तो कहने वाले ने कह दिया क्या प्यारी सवारी है शहजादों, क्या प्यारी सवारी है, अरे खलीफतुल मुस्लिमीन की सवारी कर रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन की सवारी कर रहे हैं, अरे कितनी प्यारी सवारी है। तो इस पर सिद्दीक अकबर पर कुर्बान जाए फौरन आपने रोक दिया, रुक जाओ, अरे सवार भी कितने प्यारे हैं, सवार भी कितने प्यारे हैं, सिर्फ सवारी की तारीफ हो रही है, अरे सवार भी तो कितने प्यारे हैं। उसके बाद आपने कहा सुनो मैं तुम्हें हदीस सुनाता हूं, हदीस पाक तुमको सुनाता हूं कि यही निगाह है अबू बकर थी, मैंने देखा है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों को इसी तरीके से अपने कांधे पर बिठाकर घूम रहे थे, और कहने वाले ने कह दिया शहजादों कितनी प्यारी सवारी है, सरवरे कायनात पर सवारी कर रहे हैं, हुजूर पाक के कांधों पर सवारी कर रहे हैं। तो सरवरे कायनात ने कहा रुक जाओ, अरे सवार भी कितने प्यारे हैं, सवार भी कितने प्यारे हैं। ये मोहब्बत का अंदाज किसने सिखाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सिखाया। दूसरी तरफ हम देखते हैं फारूक आजम है, आपका अंदाज निराला, इस्लाम लाए तो उस अंदाज में, हिजरत किए तो अपने अंदाज में, और मोहब्बत का इजहार भी अपने अंदाज में। मिंबरे रसूल पर हजरत उमर फारूक जलवा फरमा है और खुतबा दे रहे हैं, हदीस शाहिद हैं, खुतबा देते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आगे आए और कहने लगे ए फारूक आजम ये मेरे नाना का मिंबर है, ये मिंबर मेरे नाना का है। ये बात हजरत उमर फारूक ने सुनी तो हजरत उमर फारूक भी उस अंदाज को जानते थे, आपने अपना खुतबा तर्क कर दिया, खुतबा रोक दिया, मिंबर से नीचे तशरीफ लाए और शहजादे को उठाया मिंबर पे ले जाकर बिठा दिया। यहां पर वो हदीस पाक की तरफ आपको ले चलूं
कि वहां पर जहां हजरत फारूक आजम ने उस मंजर को भी देखा था कि दोनों शहजादे दौड़ते हुए हुजूर पाक के पास आ रहे थे और पैरे मिले और कदम मिलने से हुजूर पाक के सामने गिर गए। सरवरे कायनात ने अपना खुतबा तर्क कर दिया था और आगे बढ़कर दोनों शहजादों को उठा लिया और कहा कि औलाद की मोहब्बत, यकीनन खुदा कहता है कि औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। इस पर हजरत उमर फारूक ने उसी सुन्नत को पूरा किया, खुतबे को रोक दिया, शहजादे को उतर कर मिंबर पर ले जाकर बिठा दिया। उसके बाद फरमाते हैं, शहजादे ये मिंबर आपके नाना का है, ये उमर भी आपके नाना का है, ये मिंबर भी आपके नाना का, ये उमर भी आपके नाना का, और उमर के सर पे जो बाल है ना, ये आपके नाना का, आपके खानवादे का सदका है। ये कौन फरमा रहे हैं? ये हजरत उमर फारूक फरमा रहे हैं। ये जो बाल है उमर के, ये भी आपके नाना का सदका है। बिरादरान अज़ीज़, मोहब्बत अहले बैत सिखाई हमको सहाबा इकराम ने। बिरादरान अज़ीज़, अब बात को अगर मैं इख्तिताम की तरफ ले चलूं कि गमे हुसैन, लोग कहते हैं कि ये गम क्यों, ये गम क्यों? क्योंकि हमने सुना कि गम तो 3 दिन का है, गम तो 3 दिन का है, शोक तो 3 दिन का है, तो फिर ये सदियों के बाद भी गम क्यों हो रहा है? ये सवाल हर मुहर्रम उठाया जाता है, हर मुहर्रम लोगों के सामने पेश किया जाता है, अलग अलग अंदाज से इस सवाल को पेश किया जाता है कि ये गम इतना क्यों मनाया जा रहा है। बिरादरान अजीज, अगर हम शहादत इमाम हुसैन के जिक्र को सुने, सबसे पहले जिक्र हुआ शहादत इमाम हुसैन का, ये हुजूर पाक की बारगाह में हुआ। बीबी उम्मे फजल रजी अल्लाह अन्हा रिवायत फरमाती हैं, एक और रिवायत में बीबी उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा रिवायत फरमाती हैं, एक और रिवायत में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा रिवायत फरमाते हैं, एक रिवायत में मौला अली मुश्किल कुशा रिवायत फरमाते हैं। आप कहते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने देखा है कि हुजूर पाक अपने शहजादे इमाम हुसैन को अपने गोद में ले बैठे हैं और आपकी आंखों से आंसू रवा है। हमने पूछा, या रसूलल्लाह, ये रोने की वजह क्या है? ये आंसुओं के बहने की वजह क्या है? ये अश्क जो आपके आंसुओं से बह रहे हैं, इनकी इल्लत और सबब क्या है? हुजूर पाक ने कहा कि अभी एक फरिश्ता मेरे पास आया और मुझसे कहने लगा कि मेरी उम्मत मेरे इस बेटे को शहीद कर देगी, मेरी उम्मत मेरे इस बेटे को शहीद कर देगी। तो शहीद शहादत की खबर सुनकर मेरे दिल पर ऐसा हुज़्न पहुंचा है, ऐसा रंज पहुंचा है कि मैं, मेरे आंखों से आंसू रवा होने लगे। तो बिरादरान अज़ीज़, शहादत इमाम हुसैन को सुनकर रोना, ये हुजूर पाक की सुन्नत है, हुजूर पाक की सुन्नत है। इसीलिए सैयदुश शुयूख अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं कि खलीक इस वाक़े के क़ब्ल रोते थे रसूलुल्लाह, खलीक इस वाक़े के क़ब्ल रोते थे रसूलुल्लाह, उन्हीं की पैरवी में हम भी अब आंसू बहाते हैं, उन्हीं की पैरवी में हम भी अब आंसू बहाते हैं। तो गमे हुसैन में रोना, शहादत इमाम हुसैन को सुनकर रोना, ये सुन्नत रसूल पाक है। अब उसके बाद फिर अगर हम देखते हैं लोगों के सवाल जो हमारे सामने पेश किए जाते हैं कि ठीक है भाई, ये तो हो गया, लेकिन शहादत तो और भी हुई, शहादतें और भी हुई, लेकिन सिर्फ इसी पर क्यों गम मनाया जाता है, या फिर शहादत के 3 दिन तक ही गम है, उसके बाद क्यों मनाया जा रहा है? तो अगर आप सीरत पाक को उठाकर देखें तो वहां पर आपको शवाहिद मिलेंगे। हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह अन्हु की शहादत हुई अहद में, और हजरत वहशी जो बाद में इस्लाम कबूल किए, फतेह मक्का के बाद जब इस्लाम कबूल किया तो हुजूर पाक ने क्या फरमाया, तुमने इस्लाम तो कबूल कर लिया है लेकिन मेरे सामने नहीं आना, मेरे सामने नहीं आना, क्योंकि जब जब तुम मेरे सामने आते हो मुझे अपने चाचा की याद आती है, मेरे दिल को तकलीफ होती है। सालों गुजरने के बाद भी हुजूर पाक बताते हैं कि मेरे दिल को तकलीफ होती है शहादत अमीर हमजा से, और हुजूर पाक बता रहे हैं कि इमाम हुमाम की शहादत अभी नहीं हुई तब भी
सकती, मेरे आंखों से आंसू रवा है। हुजूर पाक समझा रहे हैं कि शहादत पर हम मनाना एक ताल्लुक खल्बी है कि जिससे ताल्लुक होगा खल्ब का, उसके खल्ब पर रंज भी होगा, उसे गम भी होगा, उसके आंखों से आंसू रवा भी होंगे। और यह ताल्लुक मेरी वजह से है कि जब हुसैन को याद करते हो मेरी वजह से याद करो और देखो कि मैं हुसैन के गम में रो रहा था। तुम अगर मेरी गुलामी का गम भरते हो तो जिस चीज से मुझे गम होता है तुम्हें भी गम होना चाहिए। बिरादरान अजीज, हमें सोचना होगा कि गम का ताल्लुक दिल से होता है, मोहब्बत से होता है। ये चंद कलिमात थे। वैसे तो हम जानते हैं कि अहले बैत अतहार की ऐसी खसूसियात है कि जितना बयान करूं कम है, लेकिन क्योंकि हमें और भी खिताब सुनने हैं, वक्त भी जितना मेरा था मैंने ले लिया। आखिर में एक बात अर्ज़ करता हुआ बात को ख़त्म करूं कि हज़रत शेख़ुल इस्लाम लईख रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जहां के धोपों में आने वालों, जहां के धोपों में आने वालों, जहां की तारीख सामने है, जहां के धोखों में आने वालों, जहां की तारीख सामने है, वफा जमाने ने किससे की है ये किससे तुम दिल लगा रहे हो, वफा जमाने ने किससे की है ये किससे तुम दिल लगा रहे हो। हुसैनियत जिसे कहिए वो सब के बस की नहीं, हुसैनियत जिसे कहिए वो सब के बस की नहीं, खुदा की देन है वो जिसको सरफराज करे। वमा अलैना इल्लल बलागु।